Hope you are liking these learning videos. Want to study with Dubey Sir live? Join our offline online batches for CSIR NET Maths and JAM. Visit our website or click on the link highlighted to know more. Should a x equal to b. When we have function from close interval a b to R, means at every point of the interval it is defined, and then another f is bounded. Take any point, there must be some height. At any point, suppose this is t, and t belongs to close interval a b. This f t is finite. Meaning of boundedness is what? F t must be some this height. This is t, so this height is what? Ft. Take any two, t1 and t2. This height must be ft2, and so on. Suppose in this interval, we take maximum or minimum either. Suppose take maximum. So this is maximum. So we define this rectangle. True? And then ft is that height, and T2 minus T1 is this distance. So this is area of this strip. The whole integral process is based over dividing the region into ये discontinuity है. This may be height here also. मेरा मजाक करते हो, हम समझ रहे सब. ठीक है, दिस मे बी हाइट. सो इवन इफ हियर इट इज डिसकंटिन्यूअस, वैल्यू मस्ट बी देयर बिकॉज फंक्शन डिफाइंड ऑन क्लोज इंटरवल ए बी. दिस मे बी रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी, लेफ्ट लिमिट राइट लिमिट इक्वल, बट वैल्यू इज हियर. सो सपोज आई टेक दिस स्ट्रिप, दिस इज अ पॉइंट, सो आई टेक दिस रीजन. So the whole process is based over dividing close interval AB into subintervals. In each subinterval, we choose maximum or minimum value of function, supremum or infimum of the function, not necessary maximum minimum, because function need not to be continuous. So maximum minimum may not attained, may not be, but supremum infimum must be there because function is bounded. So over each subinterval, we take supremum and infimum of the function, and then try to find these two strips, rectangles. One is smaller than the other with same width, but height wise one is lesser than the other. So we have two strips, say S1 and S2. One is maximum and one is minimum, and then we try to add the areas of these strips. This is more or less the area of that region, x-axis, x equal to A line, x equal to B line, y x axis, or bound by the function f. Bound by the function f. It is not curve, but bound by the function f. So when we keep on reducing the size, width of strips, this keeps on improving towards actual area. Keeps on improving towards actual area, but the question is whether we are getting the actual area or not. Hai na? हमें एक्चुअल एरिया मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है. इट इज पॉसिबल ओनली व्हेन वी क्लेम द समेशन ए आई, आई वेरी फ्रॉम 1 to n, सपोज द सम ऑफ एरियाज, मैक्सिमम और मिनिमम को एक चूज कर लिया, समेशन ए आई, आई वेरी फ्रॉम 1 to n, और यहां इसको कर लिया मैक्सिमम. सिमिलरली समेशन ए आई, यहां कर लिया मिनिमम और आई वेरी 1 to n. व्हेन n टेंस टू इन्फिनिटी, in fact when norm p tend to 0, moreover when the largest length norm of partition, when largest length of these sub intervals this tend to 0, will imply all the other sub interval their length is also tending to 0. Ye hoga.
So when this 10 to 0, if these two converges, that means they are, this is the upper limit of actual area, this is the lower limit. इससे कम नहीं हो सकता, उससे ज्यादा, किसी भी स्टेज पे इससे ज्यादा नहीं हो सकता, किसी भी स्टेज पे इससे कम नहीं हो सकता. In both the cases, these are upper bounds for actual area, these are lower bounds for actual area. आप खुद देख रहे ना, this is some of these two areas, whereas this is some of these two areas. So this is always upper bound for actual area, these are lower bound for actual area, if it exists, अगर हम calculate कर सकते हैं. Then when we keep on partitioning or refining the partitions, various partitions, this remains upper bound, this remains lower bound, but it starts decreasing, it starts increasing. Upper among upper bounds, the least is called supremum. Among lower bound, the greatest, infimum. ठीक है, तो इसका infimum और इसका supremum, तो जो areas की bounds है ना, उनके लिए infimum supremum काम कर देंगे. एक actual जो area होगा, इसके supremum से कम नहीं हो सकता, इसके इनफीमम से कम नहीं सकता. अब दो क्वालिटी आ गई, एक इनफीमम और एक सुप्रीमम. तो इसके इनफीमम को नाम ये साइन दे दिया और इसके सुप्रीमम को ये साइन दे दिया, जो भी आएगा उसको ये बोल दिया गया एफ एक्स डी एक्स ए टू बी, ये नोटेशन है. इसे बोल रहे हैं अपर इंटीगल, इसे बोल रहे हैं लोअर इंटीगल. ठीक है, अपर इंटीगल लोअर, तो एक्चुअल एरिया इन दोनों के बीच में रहेगा. अगर ये इक्वल आ जाए, दैट इज द एक्चुअल एरिया. अल्जेब्रिक ऑफकोर्स पॉसिबिलिटी, क्योंकि नंबर्स हैं, इनका सम है, अल्जेब्रिक एरिया की बात कर रहे हैं. तो अगर ये दोनों इक्वल आ जाते हैं, तो हम कहते हैं मेरा फंक्शन इंटीग्रेबल है, एंड दैट इंटीग्रल इज डिफाइंड इक्वल, जैसे वही लेफ्ट हैंड लिमिट एग्जिस्ट, राइट हैंड लिमिट एग्जिस्ट. पहले तो ये बात करते हैं, वेन बोथ आर इक्वल देन वी से लिमिट एग्जिस्ट, एंड दिस इक्वालिटी इक्वल टू द लिमिट. लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव एग्जिस्ट, राइट हैंड डेरिवेटिव एग्जिस्ट, वेन बोथ आर इक्वल देन वी से डिफरेंशिएबल, एंड दैट इक्वालिटी इक्वल टू द डेरिवेटिव. इसी तरह से अपर इंटीगल, लोअर इंटीगल, लेफ्ट, यहां पर अपर इंटीगल, अपर इंटीगल है, रीमा लोअर इंटीगल है, दोनों एग्जिस्ट कर रहे हैं और दोनों के एग्जिस्ट करेंगे करेंगे. ये मोटोनिक सीक्वेंस है, बाउंड अबव हैज टू कन्वर्ज, मोटोनिक ये बिलो, ये अबव, दे हैव टू कन्वर्ज. सो दीज लिमिट्स आर ऑलवेज देयर, बट देयर Just watching videos won't help. You need to practice your learning by solving questions. Get the latest practice books from DIPS. Click on the link to buy now. Equality need not to be. When they are equal, we say function is differentiable. Integrable. Function is integrable. ठीक है. And then this equality, whatever this is, has a notation a to b f x, that integral of f called algebraic area. ये हमने डिस्कस किया था. ठीक है. और इसके अलावा भी एक टर्म यूज किया था आपने, कि अगर ये जो एम आर माइनस स्मॉल एम आर, उसी से बनाया गया ये डेल्टा एक्स आर, इफ दिस कैन बी मेड एज स्मॉल एज वी प्लीज बाय चूजिंग सुटेबल पार्टीशन, दैट मीन्स फॉर एनी एप्साइलन देयर एग्जिस्ट डेल्टा, दिस इज गोइंग टू बी लेस देन फॉर ऑल दोज पार्टीशन हूज नॉर्म इज लेस देन डेल्टा. आप कह सकते हो कि ये इससे कम होगा, आप कोई पार्टीशन ले लीजिए, शर्त यह कि उसका नॉर्म क्या होना चाहिए, इस डेल्टा से कम होना चाहिए. आप मुझे और छोटा नंबर दोगे, मैं आपको एक डेल्टा और दे दूंगा. फॉर एवरी एप्सिलॉन इफ आई कैन गिव यू डेल्टा, दैट मीन्स दिस टेंड्स टू जीरो, दैट मीन्स यूपीएफ माइनस एलपीएफ टेंड टू जीरो. बट इफ यूपीएफ माइनस एलपीएफ टेंड टू जीरो, दैट मीन्स अपर इंटीगल माइनस लोअर इंटीगल टेंड टू जीरो, दैट मीन्स अपर इंटीगल इक्वल टू लोअर इंटीगल. तो सारी एक मर्ज कर जाती डेफिनेशन. ठीक है, तो ये ढूंढना पड़ता है. अब जैसा भी हो, अभी हमने कल रिजल्ट लिखे थे कि इफ फंक्शन इज मोनोटोनिक ऑन क्लोज इंटरवल ए बी देन आर ए बी, है ना. कल पांच रिजल्ट लिखे थे, चार पांच जो भी लिखे थे, तीन चार. एफ इज मोनोटोनिक ऑन क्लोज इंटरवल ए बी देन रीमा इंटीगेबल, कॉन्टिन्यूअस ऑन क्लोज इंटरवल ए बी देन रीमा इंटीगेबल, इवन इट फेल्स टू बी कॉन्टिन्यूअस एट सर्टेन पॉइंट, बट द सेट ऑफ डिसकॉन्टिन्यूटी इज फाइनाइट और काउंटेबली इनफाइनाइट देन रिमांटिकेबल. ठीक है,
बुक में एक थ्योरम और दी हुई है मलिक अरोरा में, एनआर गुप्ता में भी शायद, बस बच्चे ने मुझे मलिक और दिखाई इसलिए मुझे वो याद आ जाता है, कि उसमें ये थ्योरम भी दी हुई है कि इफ एस बी द सेट ऑफ दिस कॉन्टिन्यूटी एंड एस प्राइम इज फाइनाइट देन रिमांटेकेबल। मतलब अगर हम सेट के नोटेशन में यूज करें कि लेट एफ इज डिफाइंड एंड बाउंडेड ऑन क्लोज इंटरवल ए बी, डिफाइंड पूरे ए बी भी डिफाइन हो गया, एंड एस इज अ सबसेट ऑफ क्लोज इंटरवल ए बी। देखिएगा, इफ एफ इज फ्रॉम क्लोज इंटरवल ए बी टू आर बाउंडेड, डिफाइन तो सब नहीं हो गया, एंड एस इज अ सबसेट ऑफ क्लोज इंटरवल ए बी। नाउ एंड एफ इज कॉन्टिन्यूअस ऑन क्लोज इंटरवल ए बी माइनस एस। अब पूरे क्लोज, व्हाट इज सेट एस, वेयर दैट इज एस इज द सेट ऑफ पॉइंट्स ऑफ डिसकॉन्टिन्यूटी, ठीक है। देन इफ वन एस इज एम्प्टी, एफ बिलोंग्स टू आर ए बी, एस इज फाइनाइट, अपने तो ये चलते हैं ना, ठीक है, एस इज फाइनाइट देन आर ए बी, एस इज सिमिलर टू एन एन काउंटेबल, एन वो कह रहा है एस प्राइम इज, ये चौथी थ्योरम मिलती है उसमें, एस प्राइम इज फाइनाइट, कोई मजाक नहीं है, एस प्राइम मतलब यहां पर वो कह रहा है एस प्राइम इज सिमिलर टू एस एन, एस प्राइम सिमिलर टू एन, इसकी जरूरत है इन दोनों की, ये तो यही हो गया ना, बट ये रिजल्ट्स हैं, ये तो हम अभी प्रूफ करेंगे, बट इसका से कोई मतलब नहीं रह गया। जब आप कहते हो कि एस प्राइम एस एन के सिमिलर है या एन के सिमिलर है तो एस काउंटेबल नहीं हो गया। इफ डिराइव सेट इज काउंटेबल देन सेट हैज टू बी काउंटेबल, प्रूफ किया है ना, द डिराइव सेट ऑफ अनकाउंटेबल सेट इज अनकाउंटेबल, ये लिखी है हम लोगों ने शुरू में थ्योरम, डिराइव सेट ऑफ अनकाउंटेबल सेट इज अनकाउंटेबल। काउंटेबल सेट का जो डिराइव सेट होता है, काउंटेबल सेट का वो एम्प्टी, फाइनाइट, सिंगलटन, काउंटेबल इनफाइनाइट, अनकाउंटेबल सब हो सकता है, काउंटेबल सेट का कुछ भी पॉसिबल है, लेकिन अनकाउंटेबल सेट का डिराइव सेट हमेशा अनकाउंटेबल होगा। फील आ रहा है कैसे होगा, एस माइनस एस प्राइम जो है, एस माइनस एस प्राइम अगर एस अनकाउंटेबल है और अनकाउंटेबल में से काउंटेबल बाहर करते हो तो रिमेनिंग सेट अनकाउंटेबल रहता है ना, कंफर्म। तो अगर एस अनकाउंटेबल है, एस प्राइम काउंटेबल है सपोज, तो एस माइनस एस प्राइम अनकाउंटेबल ही रहेगा, किसी अनकाउंटेबल सेट से, है ना, अनकाउंटेबल सेट से काउंटेबल बाहर करोगे तो रिमेनिंग जो होता है वो अनकाउंटेबल होता है। तो अगर एस मेरा अनकाउंटेबल है, उसके पास प्रूफ किया था, ये याद है आपको, ए एस को लिखा था एस माइनस एस प्राइम यूनियन एस इंटरसेक्शन एस प्राइम, ये लिख दिया था। इसमें से अगर हमारा एस अनकाउंट एस प्राइम काउंटेबल है, ये जो एस इक्वल टू एस माइनस एस प्राइम यूनियन एस इंटरसेक्शन एस प्राइम, ये हमेशा काउंटेबल होता है, दैट इज वी ऑलवेज नो दिस ऑलवेज काउंटेबल, ये हमेशा काउंटेबल होता है एस माइनस एस प्राइम। अगर आप एस अनकाउंटेबल लेके चल रहे हो तब भी मेरा एस प्राइम क्या हो जाएगा, काउंटेबल, लेकिन एस माइनस एस प्राइम हमेशा क्या होता है, काउंटेबल, ठीक है। तो ये काउंटेबल है, अगर ये काउंटेबल हो गया तो ये काउंटेबल आ जाएगा, ये हमेशा काउंटेबल है, अगर ये काउंटेबल हो गया तो ये ए बता भी नहीं रहे हो, ए यूनियन बी, ए मेरा काउंटेबल, अगर बी काउंटेबल हो गया तो एस मेरा काउंटर हो जाएगा, दिस इज इंपॉर्टेंट कीवर्ड। तो अगर एस अनकाउंटेबल है तो एक ही चीज आ जाती है, क्या, बी को अनकाउंटेबल, और बी किस में आएगा, बी एस में भी कंटेंट है और एस पर, क्योंकि इन दोनों का इंटरसेक्शन है,
तो अगर B अनकाउंटेबल है तो S प्राइम को अनकाउंटेबल होना पड़ेगा. नॉट Q इंप्लाइज नॉट P, कि अगर मेरा S प्राइम काउंटेबल है तो S को काउंटेबल होना पड़ेगा, क्योंकि तो S अगर अनकाउंटेबल होता है तो S प्राइम अनकाउंटेबल. नॉट Q इंप्लाइज नॉट P. तो यहां पर इन दोनों केस में ही अगर S प्राइम काउंटेबल है या S प्राइम फाइनाइट है तो S को क्या होना पड़ेगा, काउंटेबल. और वो ये थ्योरम ऑलरेडी हम देख चुके होंगे, ठीक है. पर उन्हें इसको नहीं दिया कहीं पर भी, ये दिया हुआ है उस बुक में, ये दिया हुआ है और फिर प्रूफ किया गया है एग्जैक्टली ऐसे ही जैसे इसको प्रूफ किया गया था. तो इसका इस्तेमाल करके यहां पर इसका प्रूफ दिया गया, इसका इस्तेमाल नहीं कर रहा हो, जबकि अभी ताजा ताजा था ये, सबसे ये प्रूफ कर रहा था. तो समझ रहे ना, तो कई बार ये पर्चे टपर्चे बड़े काम आ जाते हैं. इस्तेमाल क्या किया गया इसको, इस दोनों को कैसे देखिए, ठीक है. ये तो रिजल्ट, तो आपको ये देखना है कि कोई भी सेट जिस पे फंक्शन डिफाइन हो रखा है उसमें फंक्शन की कंटिन्यूटी डिस्कंटिन्यूटी का सेट कैसे आ रहे हैं. इफ सेट ऑफ डिसकंटिन्यूटी इज काउंटेबल, फंक्शन हैज टू बी रिमार्केबल, अफकोर्स बाउंडेड एंड डिफाइंड. सबसे पहले तो देखिए कि एफ डब्ल्यू एल जी एफ इज इंक्रीजिंग और P कोई पार्टीशन ले लिया. मैंने कैसा पार्टीशन लिया देखना, X नॉट X वन X टू X एन, दिस इज B, दिस इज A एंड डेल्टा X R इक्वल टू B माइनस A अपॉन N. कोई दिक्कत नहीं है, इक्वल लेंथ के. अब नॉम P टेंड टू जीरो होना या N टेंड टू जीरो, बात एक ही है, ठीक है, सिंपल. एंड देन ऑसिलेटरी सम जो हमारा आ रहा है एफ पी, क्या आएगा, समेशन एफ एक्स आर माइनस एफ ऑफ एक्स आर माइनस वन कैपिटल एम आर स्मॉल एम आर. हर सब इंटरवल पे अगर फंक्शन इंक्रीजिंग है तो मैक्स, ये इंक्रीजिंग है, ये एक्स वन ये एक्स टू, सुप्रीम कहां मिलेगा, यहां. इंक्रीम कहां मिलेगा, यहां. अगर इंक्रीजिंग है उस इंटरवल पे, ये तो होने वाला है ना, ठीक है. डेल्टा एक्स आर ले सकते हैं ऐसे हम, अगर क्लोज इंटरवल ए बी पे मेरा फंक्शन इंक्रीजिंग है स्टिक है, इसमें स्टिकली इंक्रीज लेके चल सोचने के लिए, और फिर उसके बाद जब स्टिकली इंक्रीज नहीं हुआ तो कांस्टेंट बन जाएगा वहां, वैसे जीरो दे देगा उसको. दिस माइनस दिस इज जीरो, हमें दिखाना है दिस कैन बी मेड एज स्मॉल एज वी प्लीज, ठीक. ये एफ ऑफ एक्स आर माइनस एफ ऑफ एक्स आर माइनस वन, ये क्या है, कैपिटल एम आर स्मॉल एम आर, और डेल्टा एक्स आर क्या है, ठीक है. B माइनस ए तो बाहर आ गया, अंदर क्या बचा, टेलीस्कोप, अंदर क्या बचा, एफ एक्स वन माइनस एफ एक्स नॉट प्लस एफ एक्स टू माइनस एफ एक्स वन, जो भी आया हमारा. आर्कुलेट प्रॉपर्टी जो मर्जी कर दीजिए, जिससे चाहे उसे लेस दिखा सकते हैं आप, ठीक है. सारे प्रूफ्स बुक्स में दिए हैं, हम आपको केवल इलाबोरेट करके समझा दे रहे हैं यहां पर, ठीक है. नीचे लिख लो प्रूफ आई नो आई विल सी इन बुक, ठीक है. यहां रखो, यहां ये जो तरीका है, हम कुछ अच्छे क्वेश्चन जैसे पॉपकॉर्न हुआ या इनकी एक्चुअली देखेंगे कैसे इन्हें शो करते हैं कि ये रिमार्केबल है प्रॉपरली, जहां पर आपको ऑफसेट की सम दिखाना पड़ता है दिस लेस देन दिस, और या फेल करना सीखेंगे कैसे हम लोग कहेंगे कि दिस इज नॉट रिमार्केबल, जहां पर अपर इंटीग्रल लोअर इंटीग्रल निकालना ही मुश्किल हो रहा है. अगर वो निकल आए तो बस केवल देखना होता है कि भाई इक्वल है. डिरिचलेट में देखा ना आपने, डिरिचलेट फंक्शन में क्या है, अपर इंटीग्रल वन लोअर माइनस वन, सो नॉट इंटीग्रेबल साफ दिख रहा है, वहां निकल आए, बट हमें इसमें निकल आएंगे वो, एक कह दू साइन एक्स एक कह दू कॉस एक्स. अब समेशन साइन एक्स आर डेल्टा एक्स आर निकालो उसका सम और इसकी लिमिट कंडीशन में, तब अपर इंटीग्रल आएगा. जब रैशनल इरेशनल की बात कर दूं मैं तो थोड़ा सा वहां डिफिकल्ट हो जाएगा. फिलहाल ये क्लियर है, ये तो एक का प्रूफ था, ये कौन सा मोनोटोनिक वाला, ये वाला देखिए जरा ज्यादा इंपॉर्टेंट है. सेकेंड F from, जो हमने कल पाथ लिखाए थे. आप CSIR NET या IIT JAM Math Batches ऑनलाइन ऑफलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं. वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है. अपनी सेल्फ स्टडी और प्रैक्टिस करने के लिए हमारी बुक्स परचेस करें. आप घर बैठे बैठे CSIR NET.
आईआईटी जैम की तैयारी हमारे लेटेस्ट रिकॉर्डेड वीडियोस से कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। गेट 40,000 प्लस क्वेश्चन बैंक ऑफ ऑल द यूनिवर्सिटीज इन इंडिया एब्सोल्युटली फ्री। डाउनलोड डिप्स एकेडमी मोबाइल ऐप फ्रॉम प्ले स्टोर। सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल फॉर मोर लर्निंग वीडियोस एंड डिस्काउंट ऑन वीडियो कोर्सेज। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन को ध्यान से पढ़े या क्यूआर कोड स्कैन करिए। उनका प्रूफ ब्रीफ कर रहे हैं, हम आगे बढ़ेंगे उससे। हाँ, ना भी रिमूवल जंप हो तब भी हो जाएगा। अब देखो देखो ना, यहां पर इस कंट्री यहां आ रहा है, फिर फेलियर वाला पॉइंट आएगा, अपने मालूम चल जाएगा। ए बी टू आर देखना, और यू हैव बाउंडेड, टेक एनी पार्टीशन, पहले तो ये ले एक्स नॉट एक्स वन एक्स एन इक्वल टू बी, ये है, देखिएगा। आपको मालूम है जब फंक्शन क्लोज इंटरवल पे कॉन्टिन्यूअस होता है तो यूसी होता है। नाउ एस एफ इज कॉन्टिन्यूअस ऑन क्लोज इंटरवल ए बी इंप्लाइज एफ इज यूसी ऑन क्लोज इंटरवल ए बी, है ना। अब इस पे यूसी हो गया, एंड देन फॉर एनी पार्ट एनी एप्सिलॉन पॉजिटिव देयर इज डेल्टा पॉजिटिव सच दैट एफ टी माइनस एफ ऑफ टी प्राइम इज लेस देन फॉर ऑल टी माइनस टी प्राइम लेस देन डेल्टा फॉर ऑल टी वन टी टू बिलोंग्स टू इफ जो भी है क्लोज ए बी, ये होता है, हम जानते हैं। तो किन्हीं भी दो पॉइंट डिस्टेंस अगर डेल्टा से कम हुई तो फंक्शनल वैल्यू डिस्टेंस एप्सिलॉन से कम हो जाएगी, ये हमारे पास है, इसका इस्तेमाल करेंगे इस वाले के लिए। तो आप मुझे जब प्रूफ करने को बोलते हैं कि शो दैट दिस इज इंटीग्रेबल तो आप मुझे एप्सिलॉन देते हैं, मुझसे डेल्टा मांगते हैं। दैट्स अ सिंपल प्रोसेस विच वी एग्री, कि आप भी वही मानेंगे, आपके हर एप्सिलॉन मैंने डेल्टा दे दिया और आपसे कहा कि अगर अपना पार्टीशन का नॉर्म इससे कम रखोगे ना तो आपका यूपीएफ माइनस एलपीएफ या ऑसिडी सम एप्सिलॉन से लेस आएगा। अगर आपके हर एप्सिलॉन में डेल्टा दे पा रहा हूं, आपको मानना चाहिए वो रिमांटेबल है, ये तो है ना प्रोसेस। आपने मुझे एप्सिलॉन दिया, मैंने अभी वहां नहीं यूज किया, पहले उसको यहां यूज किया, उस एप्सिलॉन से मैंने क्या निकाल लिया, डेल्टा निकाल लिया। ये डेल्टा कौन सा वाला, यूसी वाला डेल्टा है ये, इससे हम यूसी प्रूफ करते हैं। अब इस डेल्टा को देखा, फिर मैं क्लेम करने जा रहा हूं कि अगर इस पार्टीशन का नॉर्म इस डेल्टा से कम है, इस पार्टीशन नॉर्म इस डेल्टा से कम है, तो किसी भी सब इंटरवल की लेंथ इस डेल्टा से कम ही रहेगी, पक्का ना। अब कोई भी, नाउ लेट एक्स आर माइनस वन एक्स आर ऑन दिस एक्स आर माइनस एक्स आर एम आर इक्वल टू एफ ऑफ टी आर सपोज से एंड टी आर बिलोंग्स टू, क्यों ऐसा होगा, क्योंकि फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है क्लोज इंटरवल एक्स आर एस आर के ऊपर, सो अपने बाउंड अटेन करेगा। ऐसे स्मॉल एम आर एफ टी आर प्राइम होगा, कंफर्म। अब जैसे ये हुआ तो जो मेरा समेशन कैपिटल एम आर माइनस स्मॉल एम आर डेल्टा एक्स आर, ये जो ऑसिलेटरी सम था इस पार्टीशन पी पे जिसका नॉर्म क्या है लेस देन डेल्टा, और डेल्टा यहां से उठाया हमने, ये दिस इज इक्वल टू एफ ऑफ टी आर माइनस एफ ऑफ टी आर प्राइम, क्योंकि ये अटेन तो करेगा, एफ कंटिन्यूअस है हर सब इंटरवल पे, इसको हम ऐसे ले सकते हैं। और आपको मालूम है कि जब जब कोई भी दो पॉइंट डिस्टेंस डेल्टा से कम होती है तो ये क्या हो जाता है एप्सिलॉन लेस, जब नॉर्म पी भी लेस देन डेल्टा है तो टीआर और टीआर प्राइम की डिस्टेंस कितनी होगी, ठीक है, तो ये क्या होगा एप्सिलॉन लेस होगा। और सुंदर ये लगता कि अगर हम बजाय एप्सिलॉन के ये चूज करते हर जगह क्या एप्सिलॉन बी माइनस एप्सिलॉन बी माइनस लिख देंगे तो ये क्या जाएगा, क्या हो गया, द ऑसिलेटरी सम इज लेस देन एप्सिलॉन व्हेनेवर नॉर्म पी इज लेस देन डेल्टा, मिल गया।
इसका मतलब अपर इंटीग्रल इक्वल्स लोअर इंटीग्रल, फंक्शन इज इंटीग्रेबल। तो अगर मोनोटोनिक हो तो आर इंटीग्रेबल, और अगर क्लोज इंटरवल ए बी पे कॉन्टिन्यूस हो तो आर इंटीग्रेबल। सो हमारे जो 1, 2, 8 या 9 फंक्शन है, जो आर लिस्ट के फंक्शन है, वो किसी भी फाइनाइट लेंथ के क्लोज इंटरवल पे या किसी भी क्लोज इंटरवल पे हमेशा आर इंटीग्रेबल है। कुछ सोचने नहीं है उनके ऊपर, वो कितना भी कॉम्प्लेक्स बना हो, हम एमआर स्मॉल एमआर तो नहीं निकाल सकते, वैल्यू भी नहीं निकाल सकते हो सकता हो, बट ये तो कह सकते हैं कि ये इंटीग्रेबल है। ठीक है, कल हमने 5 रिजल्ट 4 रिजल्ट लिखे थे, जो उनके लाइट प्रूफ देने की कोशिश करें, दिस आइडिया ऑफ प्रूफ किए ऐसे। वैसे तो और हर जगह लिखना पड़ेगा, इट इज यूसी फलाना दिमाग हर जगह, तभी तो प्रूफ करोगे आप। बट आइडिया इज क्लियर इनफ कि हमें ऐसे प्रूफ करना, यूजिंग यूनिफॉर्म क्वांटिटी, बाउंडेडनेस, अटेनमेंट ऑफ बाउंड्स, ये सब तो यूज कर रहे हैं हम लोग यहां पर। सो अगर तो इस प्रूफ से हम लोग एक चीज कह पाएंगे यहां पर इस प्रूफ के बाद, कि जिस सेगमेंट पे मेरा फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, उतने हिस्से का ऑसिलेटरी सम को जितना चाहो उतना कम कर सकते हो, इजंट इट। अगर क्लोज इंटरवल ए बी मुझे दिया था, मैं क्या करूं, उसको दो पार्ट डिवाइड कर लूं, एसी और सीबी, दो पार्ट डिवाइड हो गए। एसी का एक पार्टीशन पी वन, सीबी का एक पार्टीशन पी टू, तो पी वन यूनियन पी टू विल बी अ पार्टीशन ऑफ क्लोज इंटरवल ए बी। ट्रू, कि जैसे यहां से थर्ड पे आएंगे, और उससे पहले ये चीज देखिए कि लेट पी वन करस्पॉन्ड टू ए सी एंड पी टू करस्पॉन्ड टू सी बी सपोज। सो पी वन यूनियन पी टू करस्पॉन्ड टू ए बी कह सकते हैं हम। अब अगर मेरा फंक्शन जो है क्लोज इंटरवल ए बी पे डिफाइन बाउंडेड है, ए से सी के बीच में कहीं डिसकॉन्टिन्यूटी नहीं है, थ्रू आउट कंटिन्यूस बिटवीन ए एंड सी, ए सी के बीच, और सी बी पे भी वो थ्रू आउट कंटिन्यूस है, सी पे फेल कर रहा है, कैसे, यहां से उसकी लेफ्ट लिमिट मिल रही है, इसकी इक्वल नहीं है, तो यहां हम रीडिफाइन कर ले, उसे एक पॉइंट डिफाइन करना पड़ता नहीं है, ऐसे यहां पर। अब आप चीज सोचिए, ये इसको मान लेते हैं, इसको भूल भी जाए, केवल यहां देखे, सी पे लेफ्ट लिमिट एग्जिस्ट कर रही है और इक्वल टू एफ सी है, तो कह सकता हूं कि यहां पर वो कंटिन्यूस है, यहां पर सी पे फेल कर जाएगा, फिर सी पे राइट लिमिट एग्जिस्ट कर रही है बट वैल्यू इक्वल अगर हो जाए तो फिर पूरे सी में हो जाता हो, तो कहीं एक जगह तो अनइक्वल होगी नहीं होगी। सपोज इट इज कॉन्टिन्यूस फ्रॉम लेफ्ट नॉट फ्रॉम राइट, इट इज कंटिन्यूस फ्रॉम लेफ्ट नॉट फ्रॉम राइट, मीन्स वॉट, लेफ्ट हैंड लिमिट एग्जिस्ट एंड इक्वल टू वैल्यू ऑफ फंक्शन, राइट हैंड लिमिट मे और मे नॉट एग्जिस्ट। यहां कंटिन्यूस, मैं यहां ये कहूंगा कि देन द ऑसिलेटरी सम ऑफ एफ ओवर क्लोज इंटरवल ए सी कैन बी मेड एज स्मॉल एज वी प्लीज। तो अगर आप इसको रीमान इंटीग्रल प्रूफ करना चाहेंगे, तो जो ऑसिलेटरी सम है एफ, इसको नाम दिया पी, एफ पी, इसको आप बांट दीजिए कैसे, ऑसिलेटरी सम एफ पी वन प्लस ऑसिलेटरी सम एफ पी टू, ले सकते हैं ऐसे, समेशन ही तो है ना, दो पॉइंट डिवाइड कर सकते हैं, ओवरऑल समेशन है, यहां से यहां तक सम प्लस यहां से यहां तक सम, इनमें तो कॉमन कुछ है भी नहीं, एंड दिस इज ये, इसको जिससे भी चाहे उससे कम कर सकते हैं। अब इसका रिफाइन करते जाएंगे तो ये आ जाएगा लेस देन सॉरी टू कर सकते हैं हम इसको। अब मैं ये शो कर दूं कि दिस इज ऑल्सो लेस देन सॉरी टू, दिस इज लेस देन एप्सिलॉन, तो इससे जहां जहां मुझे क्वांटिटी मिलती जाएगी उन सारे पार्ट्स को, ऑसिलेटरी सम को, मैं एप्सिलॉन 2 एप्सिलॉन 3 एप्सिलॉन से रिप्लेस करता जाऊंगा। चार पार्ट है तो मैं एप्सिलॉन 4 ध्यान रखूंगा कि एप्सिलॉन 8 करूंगा तो एप्सिलॉन 2 आ जाएगा, बाकी सम दिखा देंगे। क्लियर है, इस टेक्निक का इस्तेमाल इसमें किया गया है, सेकंड जो हमारा है, अब वो देख लीजिए। लेट एफ इज फ्रॉम क्लोज इंटरवल ए बी टू आर बाउंडेड एंड एफ इज कॉन्टिन्यूअस ऑन ए बी माइनस एस, वेयर एस इक्वल टू ए वन ए टू या ठीक है अल्फा वन अल्फा टू अल्फा के, ये पॉइंट्स है। मतलब एफ इज कॉन्टिन्यूअस एक्सेप्ट फाइंड मेनी पॉइंट, ये तो लिखा हमने।
अब इसको क्या किया हमने, लेट अल्फा आई बिलोंग्स टू जेड आई प्राइम, कल किया था इस तरह से, अल्फा आई इज द पॉइंट ऑफ डिसकॉन्टिन्यूटी आर एनक्लोज्ड इनटू डिसजॉइंट इंटरवल्स जेड आई प्राइम, ठीक है, और इनकी जो लेंथ है वो अपनी मर्जी से हम जितनी चाहें उतनी कम कर सकते हैं, ये अल्फा वन दिस, ये अल्फा टू दिस एंड सो ऑन अल्फा के दिस, जेड वन प्राइम, जेड टू प्राइम, जेड के प्राइम, एंड देन समेशन एम आर माइनस स्मॉल एम आर डेल्टा एक्स आर कैन बी रिटन एज, अब ये देखिएगा, समेशन एम आर माइनस स्मॉल एम आर डेल्टा वाई आर प्लस समेशन स्मॉल एम आर दिस, यहां पे प्राइम लगा देते हैं, ये तो नोटेशन सेम ही रखें, क्या दिक्कत है, डेल्टा जेड आर, हर कोई अपने अपने कॉरेस्पॉन्डिंग इंटरवल में, ये वो हिस्सा जो बाहर बाहर का कहीं का है उसका कोई भी पार्टीशन, ये वो वाले जो हमने यहां एनक्लोज कर दिए, तो एनक्लोज से अलग कर लिया और बाहर जो बचा उसका कोई पार्टीशन ले लीजिए आप, कोई फर्क नहीं पड़ता, डन। सो वेन एवर वी हैव एनी पार्टीशन ऑफ दिस क्लोज इंटरवल ए बी, वी ऑलवेज टेक केयर ऑफ, वी फर्स्ट रिमूव दिस एंड रिमेनिंग पार्टीशन सेपरेट एंड यूनियन दिस पार्टीशन, सो इट इज अ पार्टीशन ऑफ द होल क्लोज इंटरवल ए बी। हियर y2, y3 और y0, y1 दे डोंट कंटेन एनी पॉइंट ऑफ दिस क्वांटिटी बिकॉज द पॉइंट ऑफ दिस क्वांटिटी आर एनक्लोज्ड हियर, सो हियर फंक्शन इज व्हाट, कॉन्टिन्यूअस, एंड इन एनी सेगमेंट इफ इट इज कॉन्टिन्यूअस दैट ऑसिलेटरी सम कैन बी मेड एज स्मॉल एज यू प्लीज, तो दिस कैन बी, और हमें यह भी तो पता है कि समेशन डेल्टा एक्स आर यहां से दिस इज, अच्छा ये लेस देन, इसको तो कर सकता हूं मैं, यहां पर एम आर ग्लोबल सुप्रीमम जो होगा फंक्शन उससे तो छोटा ही होगा या बड़ा भी हो सकता है, अभी भी ट्रू है कि नहीं है, इसको ग्लोबल सुप्रीमम से रिप्लेस करे तो और बड़ा हो गया, इसको ग्लोबल इन्फीमम से करे तो और बड़ा हो गया वो, ठीक है ये आ गया, दिस इज इक्वल टू एप्सिलॉन 2 प्लस एम माइनस स्मॉल एम और डेल्टा जेड आर, आपको यह भी याद है कि दिस सम कैन बी मेड एज स्मॉल एज यू प्लीज, कर देते एप्सिलॉन अपॉन ट्वाइस ऑफ एम माइनस स्मॉल एम, एप्सिलॉन अपॉन ट्वाइस ऑफ एम एस, ये क्या बन जाएगा। होप यू आर लाइकिंग दीज लर्निंग वीडियोज। Want to study with Dubesa Live? Join our offline online batches for CSIR NET Maths and JAM. Visit our website or click on the link highlighted to know more. Kab? When summation delta ZR is less than 5 upon twice. Ye toh humare haath mein hai na? This way interval ko jitni chote length mein chahe hum enclose kar sakte hain. To kya proof ho gaya? If the set of discontinuities is finite, then also the oscillatory sum can be made as small as we please. Hai na? Samajh rahe meri baat na? Achha, is proof mein, aur yahan agar main kya karun, is finite ke jagah countably infinite kar dun, तब भी तो वही बात हो सकती है ना कि दिस और दिस जो पॉइंट्स हैं उनको एनक्लोज कर लिया आपने, पॉइंट्स उनको एनक्लोज कर लिया, आप बाहर कुछ बचा है नहीं बचा उसकी हेडेक है, ये वाला हिस्सा हमारा जो है इसकी लेंथ एप्स अपॉन टू एप्स बाई टू स्क्वायर एप्स बाई टू क्यूब एंड सो ऑन, और सब में कैपिटल एम माने स्मॉल एम स्मॉल पे कर देंगे तो वो सारा बाहर आ जाएगा, और क्या बचेगा एप्स अपॉन ट्वाइस ऑफ एम इन टू एम माइनस वन, टू एम से एम कैंसिल हो जाएगा सारा, तब भी प्रूफ हो गया। सिमिलरली
जो थर्ड था ये, फोर्थ भी आप कह सकते हो। तो पहला मोनोटोनिक, दूसरा कॉन्टिन्यूअस, तीसरे में फाइनाइट पॉइंट ऑफ डिसकॉन्टिन्यूटी, और चौथे में काउंटेबली इनफाइनाइट पॉइंट ऑफ डिसकॉन्टिन्यूटी, एंड यू हैव आइडिया हाउ। पक्का ना बने उसके अंदर पॉइंट आने दो, हमें क्या टेंशन है, दूसरे पॉइंट भी आ रहे दो। बट उनकी लेंथ तो जितनी चाहे उतनी कम कर सकते ही नहीं कर सकते हैं, तो अब बाहर बचे ना बचे क्या फर्क पड़ता, कुछ नहीं बचा तो वैसे ही जीरो है, उसके साथ तुम कितना चाहे उतना कम कर ही सकते हैं। हाँ, एन टेस्ट यूनिट भी नॉन पी जीरो जाएगा। हाँ ना ना ना, यहां पर जब हम पार्टीशन ले रहे हैं ना, यहां अभी तो एक पार्टीशन लिया ना हमने, यहां तो कुछ भी, दिस कैन बी मेड एस मच, तो इस हिस्से का जो बाहर बचा है उसका कोई पार्टीशन ले लेंगे। अगर ये मेरा यहां पर रीमान इंटीग्रल है ना, क्योंकि कंटिन्यूस हो गया, तो एक डेल्टा मिलेगा उस एप्सिलॉन के लिए, तो वो डेल्टा ले लिया हमने यहां पर डेल्टा वन। यहां पर कोई जो डिस्टेंस आ रहा है इसके डेल्टा टू मिल रहा है ना, जितना चाहे कम कर सकते हैं, दोनों का मिनिमम ले लो तो वो डेल्टा, और पी वन यूनियन पी टू ले लो, तो ये पार्टीशन इसके बाद हमेशा आना शुरू हो जाएगा। Isn't it? P1 के लिए डेल्टा 1, P2 के लिए डेल्टा 2, P1 यूनियन P2 इज माय दिस पार्टीशन, एंड टेक मिनिमम ऑफ डेल्टा 1 डेल्टा 2, वो नॉर्म दे देगा, उससे कम पे तो हमेशा होने वाला कि उस पे सब हो जा रहा है। ठीक है, तो जब भी मिनिमम हमारा होगा डेल्टा 1 डेल्टा 2 का, तो दोनों जगह होल्ड कर जाएगा हमेशा के लिए। ठीक है, जैसे यहां भी होल्ड कर गया और वहां भी होल्ड कर गया, ये डेल्टा 1 के लिए हमेशा होल्ड कर रहा है और वो डेल्टा 2 के लिए हमेशा होल्ड कर रहा है। मैं ऐसा डेल्टा चूज करूं जो मिनिमम हो दोनों का, अगर उससे लेस होगा तो डेल्टा 1 से भी लेस होगा और डेल्टा 2 से भी लेस होगा, तो ये भी लेस एप्सिलॉन और वो भी लेस एप्सिलॉन या एप्सिलॉन 2। और जब इनफाइनाइट होंगे ना जब इनफाइनाइट होंगे बट काउंटेबल इनफाइनाइट होंगे, तो हम अगर ये कर रहे हैं यहां से यहां पर, ये है ये ऐसे कर लिया आपने, हम इनको तो जितना चाहे तक कम कर ही सकते हैं ना उस एक पॉइंट को, तो ये हम चाहे तो एस लेस एस प्लीज। अब बाहर ये है, अगर बाहर है वहां पर, ये तो तय हो गया बाहर पॉइंट नहीं है, इसको जितना चाहे उतना कम कर सकता हूं, ये भी कंफर्म हो गया। अगर बाहर नहीं है तो वैसे ही है वो, और बाहर अगर कुछ बचा है तो उसको तो कंटिन्यूस ही होना चाहिए वहां पर, तो हम लेस कर सकते हैं। इन बोथ वे ट्रू ना, उसने यही किया ना, थर्ड जो उसने दिखाया ना कि एस प्राइम इज काउंटेबल, जब इसने कहा एस प्राइम इज फाइनाइट, ये प्रूफ किया एस प्राइम इज फाइनाइट। ठीक ना, इसको प्रूफ कर समय, ये ए ये बी, एस प्राइम इज फाइनाइट। ठीक है, अब मेरा एस काउंट इनफाइनाइट हो जाए और एस प्राइम फाइनाइट हो जाए, तो बजाय मुझे ये काउंट वाला प्रूफ करने के, ये प्रूफ करना चाहिए एस प्राइम इज फाइनाइट, मैं ये प्रूफ करूं एस प्राइम इज फाइनाइट, मतलब इंप्लाई तो कर रहा है एस काउंटेबल हो। अगर s प्राइम एम्प्टी है तो s काउंटेबल, दोनों केस में इनफाइनाइट तब भी हो सकता है ना, तो ये रिजल्ट जो दे रहा है, हमने प्रूफ किसके लिए कर लिया, फाइनाइट सेट के लिए प्रूफ कर लिया। अब आते हैं कि इनफाइनाइट सेट है अगर पॉइंट ऑफ डिस्कंटिन्यूटी के, तो क्या होगा। तो मैं देख रहा हूं कि s प्राइम अगर मेरा काउंटेबल हो, एक तो तरीका बता रहा हूं कि ऐसे आप क्लब कर लीजिए इसको, तो ये मेरा अल्फा वन अल्फा टू अल्फा के, ये क्या है मेरे लिमिट पॉइंट एस के, एस में कितने मेंबर है इनफाइनाइट, मैंने इनको एनक्लोज कर लिया, कर लिया इनको एनक्लोज, ये लिमिट पॉइंट एनक्लोज हुए। इसके अंदर एस के कितने मेंबर होंगे इनफाइनाइट, इसके अंदर ऐसे कितने मेंबर होंगे इनफाइनाइट, जैसे वहां रेस्टोरेंट ढूंढ रहे थे तो वहां भी इनफाइनाइट आ रहे थे, कोई भी आफत हुई भी नहीं है, बट इसके बाहर भी तो मेंबर है एस के, बट अब बाहर कितने मेंबर है फाइनाइट, क्यों, इन सबके यूनियन को लीजिए और उसके बाहर देखिए एस के कितने मेंबर है, एस के पास इससे ज्यादा लिमिट पॉइंट तो नहीं है, के इज द मैक्सिमम लिमिट फॉर लिमिट पॉइंट्स। नाउ दिस इंटरवल यूनियन दिस इंटरवल यूनियन दिस इंटरवल, इट एक्सक्लूड्स ओनली फाइनाइट मेंबर्स ऑफ एस बाय बी एंड डब्ल्यू, क्योंकि एस के मेंबर ए और बी के बीच में है, अगर इनके बाहर एस के इनफाइनाइट मेंबर हो गए, बाहर एस का एक इनफाइनाइट सबसेट आ गया, तो उस इनफाइनाइट सबसेट के पास एक लिमिट पॉइंट और हो जाएगा, तो के प्लस वन, जबकि आप लेके चल रहे हो के मैक्सिमम, तो बाहर कितना होना चाहिए फाइनाइट। अब दो पार्ट डिवाइड कर लिया, एक ये वाला और एक ये वाला, मैंने पहले ये प्रूफ कर लिया फाइनाइट सेट के लिए, और एक ये वाला कर लिया और एक ये वाला कर लिया, डन।
इस केस में हम यहां पर कह रहे हैं यहां वो क्या होगा, अब यहां पर आए तो ये वाला कौन सा है, इधर वाला, तो यहां कितनी पॉइंट ऑफ डिस्कंटिन्यूटी है, फाइनाइट, यहां फाइनाइट, बाकी देखो फाइनाइट है, तो बाय प्रीवियस रिजल्ट दिस कैन बी मेड एस स्मॉल एज यू प्लीज, और ये तो हम कर ही सकते हैं. सो इफ एस प्राइम इज फाइनाइट देन ऑल्सो इंटीग्रेबल, एस प्राइम इज फाइनाइट देन ऑल्सो इंटीग्रेबल. काउंटेबल वाले में यहां पर अगर एस प्राइम काउंटेबली इनफाइनाइट हो जाए एस प्राइम, तभी वो रिजल्ट काम आ जाएगा. चाहे एस प्राइम काउंटेबली इनफाइनाइट हो या काउंटेबल हो, दोनों केस में हमारा ये रिमाइंड इंटीग्रेबल होगा. तो कंटिन्यूअस इवन फेल टू बी फाइनाइट काउंटेबल इनफाइनाइट, और एस प्राइम मेरा इनफाइनाइट आ जाए बट काउंटेबल हो जाए तब भी. अच्छा एक केस और हो सकता है कि एस प्राइम अनकाउंटेबल हो जाए, एस प्राइम अनकाउंटेबल हो जाए तो भी हो सकता है, कोई गारंटी नहीं है कि नहीं होगा. रिमेंबर इन रिजल्ट्स में से कन्वर्स कहीं नहीं जा रहे हम लोग. अगर डिसकंटिन्यूअस है तो भी इंटीग्रेबल है ना, फाइनाइट पॉइंट ऑफ डिस्कंटिन्यूटी है तो भी इंटीग्रेबल है, काउंटेबली इनफाइनाइट है तो भी इंटीग्रेबल है. अब बचा अनकाउंटेबल, ऐसा क्या होता है कि जब अनकाउंटेबल होगा तो नहीं होगा, तो ऐसा कोई रिजल्ट नहीं है कि एस प्राइम अनकाउंटेबल हो या एस अनकाउंटेबल हो तो फंक्शन इंटीग्रेबल ना हो. चाहो तो नोट लगा लो लास्ट में, क्वेश्चन एज इट इज मिलता है इसके ऊपर. एफ फ्रॉम क्लोज इंटरवल ए बी टू आर एस फ्रॉम क्लोज इंटरवल ए बी टू आर एंड एस इज अ सबसेट ऑफ ए क्लॉस दिस एंड एफ इज कॉन्टिन्यूअस ऑन ए बी माइनस एस. On AB minus S. तो अभी हमने ये तो प्रूफ कर लिया कि S empty, S finite, S जो पांच रिजल्ट सारे प्रूफ हो गए, सब में दिख रहा है. तो नोट वाली बात है कि there are F such that F belongs to RAB even if one S is uncountable, S prime is uncountable. ऐसे example भी हैं जहां पर S और S prime दोनों uncountable हैं, उसके बाद भी function मेरे integrable है. तो ये कभी मत करना कि जब set of discontinuity आपकी uncountable आ जाए और कह दो कि फिर वो integrable नहीं है. ठीक है, That depends on the function. Function कैसा उस पर डिपेंड करेगा. ये sufficient conditions हैं जो हमने लिखी है ना, ये sufficient conditions हैं, necessary नहीं है कि नहीं भाई countable ही होना चाहिए. एक function बना लो 0-1 interval पे, Just watching videos won't help. You need to practice your learning by solving questions. Get the latest practice books from DIPS. Click on the link to buy now.